थ्री जी का हमारा टेस्ट हो रहा है 7018 से। देखिए किस तरह रूट बना रहा है, ऊपर नीचे यू बनाते हुए जाना है। और देखिए कितना धड़ाधड़ हमारा रूट निकल रहा है। भाई बेल्डर को सिखाने के लिए हम लोग बहुत कोशिश करते हैं। ठीक है, देखिए किस तरह मेल्ट हो रहा है, बेल्डिंग निकाल रहे हैं। रूट हम लोग 75 पर हमारा करेंट है और बढ़िया से रूट निकल रहा है। आप लोग का सीखना है भाई तो गोपालगंज जिला लाइन बाजार आइए, हमारा इंस्टीट्यूट पर, और सिखाने का काम किया जाता है। और सीख कर भाई बढ़िया से जाइए आप लोग विदेश।